हैं बिल्कुल फुल हाइट है, 32 इंच की हाइट है ना। कौन सा जो है ना कोड है? डबल कोड है। अच्छा डबल कोड है, प्योर। अच्छा गाइस चेक कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत किस्म का डॉग है, फुल बॉडी। गोल्टीर जी, अच्छा रहमान अली के पास ये बच्चे अवेलेबल है। ये कौन सा नस्ल है, जरा व्यूवर को बताएं। कुर्दिश कंगाल है, प्योर पेशावर डॉग सेंटर से है, इनके पास ये बच्चे अवेलेबल है। ये कौन सा है? अच्छा फीमेल है, मस्की का तमाका ऊपर गया बच्चे आराम से तेवशी का। अच्छा गाइस चेक कर सकते हैं, एक और ज़बरदस्त किस्म का हाइट फुल डॉग है, चेक कर सकते हैं बिल्कुल फुल हाइट है, 32 इंच की हाइट है ना। और कौन सा नस्ल है? 17-18 महीने के प्योर बोली है। अच्छा प्योर बोली है, 17-18 महीने का भाई जो है ना बता रहे हैं। और जेक नाम रखा है इस पे? जी। अच्छा जेक नाम रखा है, चेक कर सकते हैं हाइट पाँव इसके बिल्कुल जो है ना खालिश चीज़ में कोई खो नहीं है। फेस ज़रा करें। अच्छा हैवी बॉडी है, हैवी मास में है। और कितना हाइट बताया? 32 इंच। और कितने महीने का? ये 17 महीने। अच्छा 17 महीने का है, 32 इंच भाई जो है ना इसका हाइट बता रहा है। बाकी नंबर भी शेयर करेंगे। डिमांड भी क्या डिमांड है इसका? 1.5 लाख। अच्छा 1.5 लाख रुपए जो है ना इसका डिमांड कर रहे हैं। इसमें प्यार मोहब्बत होगा, फाइनल रेट नहीं है। और जो भी हमारे चैनल का हवाला दे के वो आप लोगों के साथ फुल जो इनके साथ शेयर करते हैं। 0334 82 63 766 आप इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा गाइस चेक कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत किस्म का डॉग है, फुल बॉडी में है, फुल हाइट फुल बॉडी में है। चेक कर सकते हैं, बहुत ही नायाब किस्म का जानवर आया है और प्योर बोली में है। प्योर बोली है, पेशावर डॉग सेंटर में अवेलेबल है। और आप लोग देख सकते हैं, नंबर भी शेयर करेंगे, डिमांड भी बताएंगे। और ये डॉग सेंटर में अवेलेबल की जो है ना चीज़ चेक कर सकते हैं। अच्छा जो है ना भाई कह रहे हैं कि 30 इंच इसकी हाइट है। और जैसे ही जो है ना एक भाई जो है ना इसी वीडियो बना रहा है, बाकी वो जैसे पारे हो गए आप लोगों से उसका जो है ना रिव्यू पूछते हैं। बाकी चीज़ चेक कर सकते हैं, बिल्कुल जो है ना हर एक का हमारे जो है ना रिव्यू किए और नंबर भी शेयर करेंगे। लेकिन जो है ना एक भाई जो है ना इसी वीडियो बनाते हैं, बाकी जो है ना आप लोगों के साथ इसके पूरी डिटेल शेयर करते हैं। अच्छा बताएं ये कौन सा नस्ल है? ये बुलटेर है, बुली बुलटेर। अच्छा बुली गुलटेर में है। और क्या हाइट क्या होगी इसकी? 30 इंच इसका हाइट होने वाला है। अच्छा 30 इंच इसका हाइट होने वाला है, ठीक है। तो ये क्या डिमांड है इसका? 1,20,000। अच्छा 1,20,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। पेशावर डॉग सेंटर में अवेलेबल होगा। अभी ये क्वाड मंडी लेके आए हैं। बाकी जो है ना नंबर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। और पुरानी नस्लों में नंबर बताएं। बड़े जबड़े 0300 पूरा 0300 पूरा 59 59 555 555 97। 97। तो ये बाइक का नंबर है, जो भी ख्वाहिशमंद बंदे बाइक के साथ आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा गाइस चेक कर सकते हैं, एक और ज़बरदस्त किस्म का डॉग है। भाई से जो है ना इसके डिटेल वगैरह पूछते हैं। और सिक्योरिटी डॉग है। ये कौन सा जो है ना कोड है? ये डबल कोड है। अच्छा डबल कोड है, प्योर जर्मन शेपर्ड है ना। क्रॉस में है। अच्छा क्रॉस में है और डबल कोड में है ना। अच्छा डबल कोड में क्रॉस में है। कितने महीने का है? ये 1.5 साल है। अच्छा 1.5 साल का एज भाई बता रहे हैं। बाकी चीज़ चेक कर सकते हैं। फुल सिक्योरिटी के लिए जो सिक्योरिटी पे लगा है ना। अच्छा सिक्योरिटी वगैरह के लिए आप इसको रख सकते हैं। और कान वगैरह भी आप इसकी चेक कर सकते हैं, पाँव भी इसकी चेक कर सकते हैं। चीज़ में कोई खो नहीं है। कितने महीने का है? ये 1.5 साल का है। 1.5 साल का है। अच्छा 1.5 साल का एज भाई बता रहा है। नंबर भी शेयर करेंगे, डिमांड भी बताएंगे। क्या डिमांड है इसका? डिमांड है इसकी 50,000। 50,000। अच्छा 50,000 रुपये जो है ना इसका डिमांड कर रहे हैं। बाकी जो है ना नंबर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। मोबाइल नंबर बताएं। मोबाइल 0335 940 77 45। तो ये भाई का नंबर है, जो भी ख्वाहिशमंद बंदे भाई के साथ आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा गाइस चेक कर सकते हैं, एक और ज़बरदस्त किस्म का जोड़ा है। नाम क्या है भाई आपका? मेरा नाम आदिल है। अच्छा आदिल भाई के पास आया है। ये कौन सा नस्ल है, ज़रा व्यूवर को बताएं। कुर्दिश कंगाल है, प्योर कुर्दिश कंगाल है। अच्छा प्योर कुर्दिश कंगाल में है। ज़्यादातर भाई लोग कमेंट करते हैं कि इसको रंग देते, ये सर क्वालिटी चेक कर रहे हैं, ओरिजिनल खालिश चीज़ हम सेल करते हैं। अच्छा यही काम है, हम हर इतवार मंडी में। ठीक है, तो ये हर इतवार को आते हैं, ये फ्रॉड वगैरह नहीं करते। आप लोग ज़्यादातर कमेंट करते हैं कि इसको रंग दिया है। बाकी भाई ने बता दिया कि रंग वगैरह का कोई जो ना मसला नहीं होगा। प्योर चीज़ हम दिखाएंगे और प्योर चीज़ आपको भेजेंगे। के लिए, डेरे के लिए, घर के लिए ज़बरदस्त चीज़ है। ठीक है, तो ये नरमादी है। ये जोड़ा, ये मेल है, ये वाली फीमेल है। अच्छा तो ये एक मेल है, एक फीमेल है। और कितने महीने का बताया? ये तकरीबन कुछ कम 2 महीने का है। अच्छा कुछ कम 2 महीने के। और क्या खुराक में भी क्या देते हो इसको? ये खुद फीड करते हैं, दूध वगैरह आप इसको रोटी मोटी भिगो के दे सकते हैं। अच्छा रोटी भी खा सकते हैं इस उम्र में। ठीक है, तो क्या डिमांड है जोड़े का? ये जोड़ा 20,000 का है। जोड़ा 20,000 का। अच्छा मुनासिब रेट है, जोड़ा 20,000 है। ठीक है, तो आपके जो कस्टमर होते हैं उनको नाराज नहीं करते। ठीक है, तो जो हमारे कस्टमर होते हैं वो उनको नाराज़ नहीं करते। बाकी कह रहे जो ना और भी गुंजाइश होगी ना। अच्छा गुंजाइश कर लेगा। कार्गो पूरे पाकिस्तान है। पाकिस्तान डिलीवरी, उसकी टेंशन नहीं है। ठीक है, तो ये अब ज़रा व्यूवर को दिखाएं, ये चेल पहल सकते हैं। अच्छा बॉडी के बच्चे चेक करें। छोड़े इसको, ज़रा छोड़ें ताकि इसको जो है ना लोग देखें।
चेक कर सकते हैं, बिल्कुल खूबसूरत है, एक्टिव है। नंबर ज़रा बताएं। 0326 99 17 259। तो ये भाई का नंबर है, जो भी ख्वाहिशमंद बंद है भाई के साथ आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा गाइस, चेक कर सकते हैं, एक और ज़बरदस्त किस्म के बच्चे अवेलेबल है भाई के पास। नाम क्या है भाई आपका? जी रहमान। अच्छा, रहमान अली के पास ये बच्चे अवेलेबल है। ये कौन से नस्ल के हैं, ज़रा बताइए व्यूअर को। अच्छा, जर्मन शेपर्ड लॉन्ग कोड में है, जिम्मेवारी के साथ देते हो। तो ये कहाँ पे अवेलेबल होगा अगर किसी को चाहिए? ठीक है, तो ये सेंटर जो है ना पेशावर में अवेलेबल होगा। अभी जो है ना ये क्वाड मंडी लेके आए हैं। बाकी खूबसूरत किस्म के बच्चे हैं कि नर मादी हैं। एक जोड़ा एक मेल है। अच्छा, एक जोड़ा एक मेल है। ज़रा छोड़े ताकि लोग देखें कि इसकी जो है ना मस्ती वगैरह भी देखें, ताकि लोगों को जो है ना लेने में मसला ना हो। चेक कर सकते हैं, बिल्कुल जो है ना इसके हाथ में तामे नहीं जाते। बाकी नंबर भी शेयर करेंगे, डिमांड भी बताएंगे। क्या डिमांड है जोड़े का? जोड़े का 45,000। अच्छा, जोड़े का 45,000 और दूसरे का 55,000 और दूसरे का क्या जो है? अकेले का 50,000। अच्छा, अकेले का 50,000 है और जोड़े का जो है ना 55,000 रुपये डिमांड करें। बाकी नंबर भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। मोबाइल नंबर बताएं। 0301 0301 95 50 872। तो ये भाई का नंबर है, जिस भाई को भी चाहिए। ठीक है, तो कार्गो पूरे पाकिस्तान हो सकता है, कार्गो का कोई मसला नहीं है। बाकी नंबर आप लोगों के साथ शेयर कर दिया, आप इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा गाइस, चेक कर सकते हैं भाई के पास एक और ज़बरदस्त किस्म के बच्चे हैं। कुम नस्ल से पता है तश्ता और गोल्टीर दी अच्छा, भाई कह रहे हैं कि ये गुलडांग नस्ल का है और बच्चे हैं, चेक कर सकते हैं, बिल्कुल खूबसूरत किस्म के हैं। अच्छा, जोड़ादा नर मादी हैं, चेक कर सकते हैं। बाकी जो है ना नंबर भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, डिमांड भी बताएंगे। चुमरा पैसे दी 60,000। अच्छा, 60,000 रुपये जो है ना भाई इसका डिमांड कर रहे हैं और जोड़े का 60,000। अच्छा, जोड़े का 60,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। बाकी नंबर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। मोबाइल नंबर दस्ता हाँ वो खया हाँ जगह चेक कर सकते हैं, एक और ज़बरदस्त किस्म का जो है ना बच्चे अवेलेबल है। नाम क्या है ज़रा भाई बताएं। ये बुली गुल्टेर है। आपका नाम क्या है? शराफत अली। अच्छा, शराफत अली के पास ये पेशावर डॉग सेंटर से हैं, इनके पास ये बच्चे अवेलेबल है। ये कौन सा नस्ल है? ये बुली गुल्टेर है, बड़ी रास वाले 32 इंच तक कट जाएगा। अच्छा, बुली गुलटेरे बड़े रास में है और 32 इंच तक गारंटी के साथ जाएगा। ज्यादा कम नहीं होगा। अच्छा, फाइटर जानवर है। ठीक है, तो ये भाई कह रहे हैं कि गारंटी के साथ जो है ना ये 32 इंच से भी जो है और ये पेशावर डॉग सेंटर में अवेलेबल होगा। ठीक है, तो ये कर सकते हैं, विजिट भी आ जाए। ठीक है, नर मादी है। नॉर्मल वहाँ पे आपके पास और भी डॉग होते हैं? इंशाल्लाह जो बंदा आता है आ जाए। अच्छा, जो जिस भाई को भी जाना, जहाँ से भी आना चाहे, तो ये पेशावर डॉग सेंटर में इनके पास अवेलेबल है। और भी इनके पास वैरायटी के डॉग होते हैं। और क्या डिमांड है ज़रा बताएं। 65,000 कीमत है जोड़े की। 65,000। अच्छा, इसमें प्यार मोहब्बत होगी? इंशाल्लाह कुछ ना कुछ कर। अच्छा, कुछ ना कुछ कर लेगा। ये फाइनल रेट नहीं है, 65,000 रुपये जो है ना जोड़े का डिमांड कर रहे हैं। और ठीक है, नंबर ज़रा बताएं। 017 017 0472 815 नंबर भी है, कॉल नंबर। ठीक है, तो इसी पे व्हाट्सअप नंबर भी है, कॉल नंबर भी है, आप इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। ना ना, अच्छा गाइस, चेक कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत। अच्छा, फीमेल है, मस्की का तमा का ऊपर बच्चे आराम से रहते उसी का। अच्छा, फीमेल है दोनों का? अच्छा, जोड़े का पास अवेलेबल है। 1 लाख रुपए जो है ना इसका डिमांड है। 822। तो ये भाई का नंबर है, जो भी ख्वाहिशमंद बंदे भाई के साथ आप कांटेक्ट करके ये चीज़ हासिल कर सकते हैं। नंबर भी शेयर करेंगे। अच्छा, तीनों नर है और बूली हैं, बिल्कुल खूबसूरत किस्म के, हेल्दी है, एक्टिव है। कितने महीने का है बच्चे हैं इसके साथ? अच्छा, 2 महीने के बच्चे हैं। और ये दिए हैं 2 महीने के जो है ना इसके बच्चे हैं। और क्या डिमांड है बच्चों की, क्या डिमांड कर रहे हो? अच्छा, एक अच्छा, मादी का जो है ना इसकी माँ का जो है ना 70,000 रुपये डिमांड करे, बच्चों का जो है ना 50,000 रुपये डिमांड है। इसमें प्यार मोहब्बत होगा, ये फाइनल रेट नहीं है। नंबर ज़रा बताएं सादिक भाई। मोबाइल नंबर 0334 829 76 74। तो ये सादिक भाई का नंबर है, आप इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। चेक कर सकते हैं, बिल्कुल खूबसूरत किस्म के बच्चे हैं। अच्छा, प्योर बुरी गुलटेर हैं, चेक कर सकते हैं। कितने महीने का है? 10-11 महीने का, साल का भी पूरा नहीं है। 30 इंच से ऊपर इसका। अच्छा, 30 इंच से ऊपर हाइट है। 10 महीने का जो है ना पट्टा है, चेक कर सकते हैं। फुल जो है ना हैवी बॉडी में, हैवी मास में। क्या डिमांड है इसका? 10-11 महीने इसका उम्र है। 10-11 महीने इसका उम्र है। बाकी जो है ना डबल बॉडी में। नंबर ज़रा बताएं। 0300 0300 59 59 53
नवाज़। अच्छा गाइस, चेक कर सकते हैं शराफत भाई के पास एक और खूबसूरत किस्म के बच्चे आए हैं। व्यूवर को बताएं ये कौन सा नस्ल है? ये बुली गुलटेर बच्चे हैं खालिस। अच्छा, बुली गुलटेर खालिस है। हाँ, बड़ी रास वाले। अच्छा, बड़ी रास से हैं, बड़ी रास वाले हैं बच्चे हैं। ये कितने महीने का अभी? ये अभी बस कुछ कम 2 माह के हैं। अच्छा, कुछ कम 2 माह के हैं। बिल्कुल खूबसूरत हैं, एक्टिव भी है, हेल्दी भी इस हैं। तरह के बच्चे नहीं मिलेंगे और इंशाल्लाह। ये पेशावर डॉग सेंटर में अवेलेबल होगा। अभी ये क्वाट मंडी लेके आए हैं। क्वाट मंडी से आप लोगों के लिए जो है ना वीडियो रिकॉर्ड करते हैं। इनके पास और भी जो है ना डॉग सेंटर में डॉग अवेलेबल होते हैं, आप लोग विजिट भी कर सकते हैं। बाकी जो है ना नंबर शेयर करेंगे। डिमांड क्या बताया? 65,000 रुपये कीमत है जोड़े का। 65,000। अच्छा, 65,000 रुपये जो है ना इसका डिमांड कर रहा है। इसमें गुंजाइश होगी, ये प्यार मोहब्बत कर लेगा, ये फाइनल रेट नहीं है। बाकी नंबर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। 017 017 0472 047 815 815। तो ये ऑल पाकिस्तान है। व्हाट्सअप नंबर है, कॉल नंबर। इसी पे व्हाट्सअप नंबर भी है, शराबत भाई के पास अवेलेबल है। इंशाल्लाह हर नस्ल का जानवर मिलेगा। ठीक है, हर नस्ल के जानवर के पास अवेलेबल है, आप इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं।